बोलो। हेलो सर, मैं आपको आज ये परजवाल दिखा रहा हूँ। ये परजवाल में क्या प्रॉब्लम आता है जिसकी वजह से मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। ये परजवाल अगर आपकी गाड़ियों में अगर जा रहा है तो मिसिंग, सबसे पहले मिसिंग प्रॉब्लम होगा। मिसिंग प्रॉब्लम होने के बाद क्या होगा कि आपका टैंक में जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल ब्लॉक कर देगा, पेट्रोल सप्लाई नहीं होगा। अगर पेट्रोल सप्लाई नहीं होगा तो जाते जाते आपको सडनली गाड़ी क्या होगा, स्टॉप हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको क्या है, तो आप अगर जस्ट उस टाइम अगर आप पेट्रोल का कैप अगर ओपन कर रहे हैं तो उसमें आपको एक उस ऐसा एक साउंड आएगा जो आपके टैंक में जो एयर बनता है वो एयर ब्लॉक होता है। वो एयर आपको टैंक ओपन करने के बाद आपको वो एयर बाहर निकलता है, फिर आपको पेट्रोल जाना शुरू हो जाता है। वो कारण क्या है था इसका, जो ये परजवाल अगर ये काम, इसके अंदर जो वाल्व होता है ये वाल्व काम करना कम कर देता है, काम नहीं करता है, जिसके वजह से क्या होता है कि ये परजवाल जाने की वजह से आपका टैंक में ब्लॉक होता है, एयर लॉक हो जाता है। एयर लॉक होने की वजह से क्या होता है, इमीडिएटली आप सडनली आपकी रोड में गाड़ी ऑफ होना शुरू हो जाता है। तो प्रॉब्लम क्या है कि ये परजवाल अगर आपकी गाड़ियों में ऐसा अगर कुछ मिसिंग होता है, BS4 गाड़ियों में अक्सर ये आता है। तो BS4 गाड़ियों में आने की वजह से क्या होता है, अगर कभी भी अगर आपके घर में ऐसे अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो ये परजवाल जाने की वजह से ये जो आपकी गाड़ियों में मिसिंग होता है और टैंक ब्लॉक होता है, एयर लेना प्रॉब्लम हो जाता है। तो सबका कारण होता है ये परजवाल, जो आपको इस वीडियो में जो बनाया गया है, इस वीडियो में आकर के देख सकते हैं। जो पूरा डिटेल से बनाया गया है, कैसा ऑफ होता है, कब पेट्रोल आता है नहीं आता है, वो भी बनाया गया है। तो उससे पहले मैं आपको ये चीज़ दिखा दे रहा हूँ जो आप इस वीडियो में आकर के देख सकते हैं। जो आपका छोटा भाई ज़हीर ज़रगुल कस्टम जो वीडियो बनाया है, तो लाइक करना ना भूलें, जो आप इस वीडियो में आकर के देख सकते हो।